दोस्तों अक्सर जब हमें सर्दी जुकाम हो जाता है तो हमें छींकें भी आना शुरू हो जाती हैं। और दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि जब हम छींकते हैं तो 1 मिली सेकंड के लिए हमारी धड़कन रुक जाती है, यानी हम 1 मिली सेकंड के लिए मर जाते हैं। और साथियों हमारी छींक से निकलने वाली वायु की गति 100 मील प्रति घंटा की होती है। और दोस्तों हमारी छींक के साथ करीब 1 लाख कीटाणु बाहर हवा में आ जाते हैं। और साथियों छींक को रोकना हमारी सेहत के लिए हानिकारक साबित हो सकता है। तो बस दोस्तों कैसा लगा आपको इस फैक्ट के बारे में जानकर कमेंट बॉक्स में जाकर मुझे जरूर बताएं। और रोजाना ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।